सो हे व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आई एम संदीप सिंह एंड यू आर वाचिंग इनटू कैन। सो आज की वीडियो में बात करूंगा स्नोस्टॉर्म की, जो कि कनाडा में यूजुअली आते रहते हैं। और मतलब कि उसका ये होता है कि स्टूडेंट्स की उस दिन छुट्टी हो जाती है, यूनिवर्सिटी से मेल आ जाती है, यूनिवर्सिटी या कॉलेज से। सो जैसे कि आज हमारा कॉलेज था, हमें सुबह सुबह कॉलेज जाना था, बट हमें सुबह अराउंड 6 बजे मेल आ गई थी यूनिवर्सिटी की कि आज स्नोस्टॉर्म के कारण यूनिवर्सिटी बंद रहेगी। बट अभी तक स्नोस्टॉर्म आया नहीं है। अभी मॉर्निंग के 9 बजे हुए इस टाइम पे, तो स्टॉर्म की जैसे ये अलर्ट है कि वो मे बी 10:30 तक आए। सो ठीक है, अभी हम जा रहे हैं नोफिल्स, थोड़ी सी हम ग्रोसरी ले आते हैं ताकि भाई अगर स्नो स्टॉर्म के बीच में अगर कुछ सामान की कमी पड़ जाए हमें थोड़ी सी यहाँ पे घर में, तो हम मतलब कि यूज़ कर सकें। सो ओके, लेट्स गो। तो ठीक है गाइस, अभी हम घर से बाहर हैं, तो अभी हम जा रहे हैं ग्रोसरी खरीदने नोफिल से। ग्रोसरी तो नहीं पूरी, बस थोड़ा सा स्टफ खरीदना है हमने, थोड़ा खाने पीने का, क्योंकि अभी स्टॉर्म अलर्ट है। अभी इस टाइम तो शांति है बिल्कुल यहाँ पे, तो ठीक है, लेट्स गो। तो ये देखो, इस टाइम तो यहाँ पे वेदर बहुत ही शांत है। यहाँ पे इस टाइम तो कुछ ऐसा लग नहीं रहा कि स्नोस्टॉर्म आएगा, बट यूनिवर्सिटी की मेल आई है तो ज़रूर आता रहेगा, जबकि वार्निंग भी थी इसकी, क्रिटिकल अलर्ट था कि आज स्नोस्टॉर्म आ सकता है। तो ठीक है, अभी हम जा रहे हैं नोफिल्स। सो ठीक है जी, पापा पहुंच गए नोफिल्स। ये आएगा भरा मेरे नाल सिमरनजीत मेरे रूम च रहिंदा है, मेरे रूम में ही रहता है भाई। अभी सवेरे इकट्ठे आए हम उठ के, तो चलो ठीक है, चलते हैं ना। स्नोस्टॉर्म के कारण सारे आए हुए यहाँ पे सामान खरीदने सुबह सुबह। देखो यहाँ पे गाजरें ऐसे मिलती है पैकेट में पैक हुई हुई। ठीक है जी, हमने ब्रेड ही लेने थे यहाँ पे, तो अभी हम ब्रेड ले लेते हैं एक। तो इसकी एक्सपायरी डेट यहाँ पे लिखी होगी ऊपर इसके टैग पे, फरवरी 21। तो ठीक है, ये ठीक है। ठीक है जी, अभी वेदर अलर्ट है तो अभी ब्रेड ले लिया मैंने। ये देखो, ये ब्रेड 197 का पड़ा है यहाँ पे। तो ठीक है, चलते हैं घर, देखते हैं स्टॉर्म कैसा होता है। यहाँ पे दिखाऊंगा आपको कि जब आता है तो कैसे एकदम चेंज होएगा, चारों तरफ स्नो हो जाएगी। तो ठीक है, चलते हैं, चेकआउट कराते हैं इसका। गाइस, अभी हम ब्रेड लेके नोफिल से बाहर आ गए हैं। अभी हम घर की तरफ जा रहे हैं।
तो चलो देखते हैं कैसा रहेगा स्नोस्टॉर्म ये। तो ठीक है भैया, अब घर आ गए हैं। ये सिमरन भाई आगे जा रहे हैं, गेट खोलते हैं, चलते हैं घर में। तो ये देखो बेसिकली अभी स्नोफॉल शुरू हो चुका है यहाँ पे, जैसा कि स्नोस्टॉर्म प्रेडिक्टेड था यहाँ पे। तो गाइस अभी स्टार्टिंग के स्नोस्टॉर्म का व्यू है, ये आप देख सकते हैं पीछे। तो इस कारण यूनिवर्सिटी आज कैंसिल हुई थी, तो ठीक है, थोड़ी देर बाद आपको दिखाएंगे।
अभी आप मेरी वीडियो देख के हटे हो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आगे भी ऐसी वीडियो बनाता रहूँगा और आप कमेंट सेक्शन में मुझे जाके बता सकते हैं कि मुझे आगे किस टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए। सो ये जस्ट बेसिकली वैसी वीडियो थी कि स्नो स्टॉर्म कैसा होता है यहाँ पे। तो ठीक है, थैंक यू वेरी मच।